Hello friends, we are studying zero on knapsack problem. What is greedy method? First point, it is a design technique applied to those problems having n inputs and requires us to obtain a subset that satisfies some constraints. Any subset that satisfies this constraint is called a feasible solution. Third point, ultimate goal is to find a feasible solution that minimizes or maximizes an objective function. That solution is known as optimal solution. Now take a look to algorithm. We are seeing the example of an array of n elements. Now we have taken the algorithm greedy and two variables a comma n, and we are keeping the solution initially empty. Now we are taking a loop for loop from i0 to n. Select an input from a and remove it from further consideration. Now initially we are selecting a in x. If the feasible solution x is there, so we can perform solution is equal to solution plus x, otherwise we will send the return solution. Now the knapsack. A 1998 study of the Stony Brook University algorithm repository showed that out of 75 algorithm problems, the knapsack problem was the 18th most popular and the 4th most needed after KD trees, suffix trees, and the bin packing problem. Now, what is knapsack problem? We are given a set of items, each item with a mass and a value. Determine the number of each item to include in a collection so that the total weight is less than or equal to a given limit and the total value is large as possible. Second point, it derives its name from the problem faced by someone who is constrained by a fixed size knapsack and must fill it with the most valuable items. Now take an example of a bag whose capacity is 15. And we have products of 12 kg, 2 kg, 1 kg, 1 kg and 4 kg. So which boxes should be chosen to maximize the amount of money while still keeping the overall weight under or equal 15 kg? Now what is the solution? Answer is 3 yellow boxes and 3 gray boxes. To get maximum profit, such that weight in the knapsack do not need exceed its capacity. Given an object and a knapsack bag, object I have a weight wi and the knapsack has a capacity m. If object I is placed into knapsack, then a profit of pi is earned. Since the knapsack capacity is m, we require the total weight of all chosen object to be at most m. Now we have two conditions. Wi into xi is greater than m, problem arises here. And another is wi into xi is less than equal to m. Item placed such that not to exceed the weight of a bag. Let fnm represent the profit obtained when n is object. Now we have the recursive relation. Fnm is equal to max pn plus fm minus 1 m minus wm divided by 0 plus fn minus 1 m. This is recursive relation. The time complexity is 0n max omega and space complexity is 0n max omega. Now take a look to example where n is 3 and capacity is 6. We have given profit P1, P2, P3, 1 to 5 and given weight W1, W2, W3 is 2, 3, 4. Now it is a binary tree we are seeing. So it is the example. फ्रेंड्स वेलकम टू आवर चैनल एडी लर्निंग. आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं नैपसैक प्रॉब्लम, ठीक है, जिसमें हमको दे रखेंगे आइटम नंबर, वेट,
एंड प्रॉफिट, तीन चीज हमें गिवन रहेगी, आइटम नंबर, वेट एंड प्रॉफिट। और हाँ, इस नैपसैक प्रॉब्लम को हम ग्रीडी स्ट्रेटेजी के थ्रू सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आइटम नंबर, वेट और प्रॉफिट दिया रहेगा। हम इसका कंसेप्ट समझते हैं, कंसेप्ट होता क्या है। ओके, एक चोर है, एक शॉप में गया चोरी करने, उसको वहां पर ऐसे सामान उठाना है जिसका वेट कम से कम हो और प्रॉफिट सबसे ज्यादा से ज्यादा हो। और उसके जो बैग रहेगा उसको हम बोलेंगे नैपसैक, ठीक है, नैपसैक। और नैपसैक का कैपेसिटी हमको दी रहेगी 10 किलो, 15 किलो, सब प्रॉफिट। तो चोर को करना क्या रहेगा, ऐसे आइटम उठाएगा वो जिसमें सबसे ज्यादा प्रॉफिट हो लेकिन उनका वेट कम से कम हो। यही नैपसैक प्रॉब्लम का बेसिक फंडा है। ओके, सो इसको हम ग्रीडी स्ट्रेटेजी के थ्रू सॉल्व करना शुरू करेंगे। आई होप आपको कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। तो अब एग्जाम्पल ले लेते हैं। सो हमारे पास एक एग्जाम्पल है जिसमें हमारे पास तीन आइटम है, 1, 2 एंड 3। उनका वेट दे रखा है और प्रॉफिट दे रखा है, ठीक है। सबसे पहले हमको हमारे पास जो कैपेसिटी है नैपसैक की, जो नैपसैक की कैपेसिटी है वो हमको दे रखी है 20। ओके, नैपसैक की कैपेसिटी 20 है। शुरू करते हैं इसको। सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, हर आइटम का पर केजी प्रॉफिट निकालना है, मतलब कि 1 किलो पे उसका कितना प्रॉफिट आता है, ठीक है। तो हम आइटम नंबर होंगे पर केजी प्रॉफिट निकाल लेते हैं, जो कि है टोटल प्रॉफिट अपॉन वेट। क्या हो जाएगा, टोटल प्रॉफिट 30 है, वेट इसका 18 है, तो इसका आंसर आएगा 1.6। इसी तरह हम आइटम नंबर 2 का भी निकालेंगे पर केजी प्रॉफिट, और वो आएगा हमारा 21/15, जो कि 7/5, जो कि 1.4। इसी तरह आइटम नंबर 3 का भी निकाल लेंगे पर केजी प्रॉफिट। आइटम नंबर 3 का टोटल प्रॉफिट है हमारा 18 और वेट दे रखा है 10, ठीक है। तो इसका हम भी निकाल लेंगे 18/10, तो इसका आएगा 1.8। तीनों आइटम का हमारा पर केजी प्रॉफिट निकल गया है। अब जिसका सबसे ज्यादा पर केजी प्रॉफिट होगा उसको हम उसे असेंडिंग ऑर्डर में जमाएंगे। सबसे ज्यादा हमारे पास 1.8 आइटम नंबर 3 का है, तो उसको वापस से रीअरेंज करेंगे, एक टेबल बनाएंगे, आइटम नंबर, वेट, प्रॉफिट और पर केजी प्रॉफिट, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा 1.8 सबसे ज्यादा आइटम नंबर 3 का है, तो थर्ड आइटम पहले आएगा, उसके बाद आता है आइटम नंबर 1, फिर आइटम नंबर 2। थर्ड आइटम का वेट 10, फिर आइटम नंबर 1 का 18, आइटम नंबर 2 का 15। इसी तरह प्रॉफिट भी, ठीक है, 18, 30 और 21। पर केजी प्रॉफिट भी लिख लेंगे इसका 1.8, आइटम नंबर 1 का 1.6 और 1.4। अब हमारे पास जो कैपेसिटी थी वो थी 20 केजी, ठीक है। 20 केजी को हमको फिल करना है। अब फिल करना कैसे शुरू करेंगे, इसमें जो नैपसैक प्रॉब्लम है ग्रीडी के थ्रू हम जो कर रहे हैं, इसमें हमको या तो पूरा आइटम भी ले सकते हैं और फ्रैक्शनल पार्ट भी ले सकते हैं, इसलिए इसको नैपसैक प्रॉब्लम को फ्रैक्शनल नैपसैक भी बोलते हैं, ठीक है। सो शुरू करते हैं। हमारे पास 20 किलो का बैग है, उसमें हमने सबसे पहले 10 किलो का पूरा आइटम नंबर 3 भर दिया, 10 किलो का आइटम नंबर 3 भर दिया, ठीक है। तो हमारे पास प्रॉफिट कितना हो गया अभी, 18 रुपीज़ का, ठीक है। उसके बाद आइटम नंबर 3 तो खत्म हो गया। अब आता है आइटम नंबर 2 पे, हमारे पास कैपेसिटी है 20 की और आइटम नंबर 2 हमारा कितना है, 18 किलो का है, ठीक है। तो हम इसमें से इसका 10 किलो ले लेंगे। ओके, तो 10 किलो आइटम नंबर 2 का ले लिया और इसका जो प्रॉफिट हो जाएगा 1.6 × 10, जो कि 16, ठीक है। हमारा बैग पूरा फेल हो चुका है 10 किलो से, 20 किलो पूरा भर गया और हमारा टोटल प्रॉफिट जो निकल के आ रहा है वो 18 + 16, 34। टोटल प्रॉफिट हमारे को आ रहा है 34 रुपीज। और अगर हम सिंपल इस बैग को फिल करते हैं तो हमारे पास कैसा होता, अगर हम इसको पूरा फिल कर देते 18 और इसका 2 लेते हैं तो हमको इतना प्रॉफिट नहीं आता, ठीक है। सो नैपसैक प्रॉब्लम के थ्रू